بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الحياة والموت والصلاة والسلام على من ذا الذي نبهنا على أن كل ذائقة على كل نفس ذائقة الموت والصلوات والتسليمات والتحيات على سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد الذي أرسل إلى الناس كافة بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد اسلام کی بے شمار خوبیوں اور امتیازات میں سے ایک اہم ترین خوبی یہ بھی ہے کہ اسلام نے ان چیزوں کو عبادت بنایا ہے جن چیزوں کو دنیا کے دوسرے مذہبوں میں عبادت کا درجہ نہیں ہے. انہی میں سے ایک ہے کسی شخص کی بیمار پرسی کرنا. باقی تمام سماجوں میں یہ خدمت خلق کے عنوان سے ہو سکتا ہے لیکن اسلام میں یہ عبادت ہے. اور اگر کسی کے گھر میں کسی کی وفات ہو جائے تو اس کی تعزیت کرنے کے لیے جانا دوسرے تمام سماجوں میں دوسرے تمام مذہبوں میں یہ سماجی کام ہوگا. اسلام میں یہ بھی بات ہے. گویا ہم اس وقت اگر تعزیت کی مجلس میں ہیں تو ایک طرف سے ہم یہ عبادت کا کام کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب کسی مصیبت زدہ انسان کی کوئی تعزیت کرتا ہے تو اس پر بہت سارے انعامات آپ نے ارشاد فرمایا. مثلا ایک حدیث میں فرمایا کہ اس کو قیامت کے دن نور کی چادر لپیٹی جائے گی. تعزیت کے معنی ہے تسلی دینا, صبر برداشت کرنے کی ترغیب دینا, مصیبت جھیلنے کی ہمت دینا, اور یہ کہنا کہ جو تم پر مصیبت آئی تمہاری اس مصیبت کی وجہ سے ہم بھی غمزدہ ہیں, اس کا نام ہے تعزیت. دنیا میں مصیبتیں قسم قسم کی ہیں لیکن سب سے بڑی مصیبت جو ہے وہ ہے کسی کی موت ہو جائے. لیکن موت اتنی پختہ حقیقت ہے کہ اس کا انکار نہیں کر سکتے, بلکہ قرآن تو یہ کہتا ہے کہ موت پہلے طے ہوئی ہے, زندگی بعد میں آئی. تبارک الذی بیدی الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت, بابرکت ہے وہ ذات جس نے پہلے موت پیدا کی بعد میں زندگی. تو موت پہلے طے ہے. دنیا میں آنے سے پہلے ہر انسان واپس جانے کا وقت لے کر آتا ہے. کوئی انسان دنیا میں اپنے وقت سے پہلے نہیں جائے گا, کوئی انسان ایک لمحہ بھی آگے پیچھے نہیں جائے گا. لیکن بہرحال دنیا میں موت سب سے بڑا حادثہ ہوتا ہے, اور موتیں بھی قسم قسم کی ہیں. بھائی کی وفات ہوتی ہے, رشتہ داروں کی وفات ہوتی ہے, استاد کی وفات ہوتی ہے, مگر سب سے زیادہ حادثہ جو ہے وہ ماں باپ کی وفات کا, والدین وفات کا حادثہ سب سے بڑا حادثہ. کیوں؟ اس وجہ سے کہ اسلام میں سب سے زیادہ حق اللہ اور اللہ کے نبی کے بعد اگر کسی کا ہے تو والدین. بلکہ حق اتنا زیادہ ہے کہ اگر کسی کے والدین خدا نخواستہ ایمان والے نہیں ہیں تو ان والدین کی خدمت کرنا بھی لازم ہے, ان والدین کے حقوق بھی لازم ہیں, ان والدین کی ضروریات پورا کرنا بھی لازم ہے. یعنی اسلام نے یہ نہیں دیکھا کہ تمہارے والدین مسلمان ہیں تب ان کی خدمت کرو گے, نہیں. والدین کا درجہ اتنا اونچا ہے کہ اگر خدا نخواستہ والدین کسی کے ایمان والے نہیں ہیں تب بھی ان کے حقوق لازم ہوتے ہیں, ان کی ساری خدمت کرنی پڑے گی, ان کی ہر بات ماننی پڑے گی سوائے ایک کے. اور ایک بات کون سی ہے؟ اگر وہ کہیں کہ کسی انسان کو تم کفر کرو جیسے میں کفر میں ہوں تم کفر کی طرف آؤ, یہ بات ان کی نہیں ماننی ہے. بلکہ ان کی اگر کافر والد اپنے بیٹے کو یہ کہے گا رات بھر میرے سامنے کھڑے رہو تو بیٹے کو حق نہیں ہے پوچھنے کا کیوں, حالانکہ بے فائدہ کام ہے یہ, مگر ماں باپ کی اطاعت اتنی لازم ہے. پھر جب وہ ایمان والے ہوں گے تو اور زیادہ. اور پھر ماں باپ میں سے عام طور پر چونکہ ماں کی شفقتوں کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, ماں کے محبتوں کا کوئی بدل نہیں دے سکتا. اور ہماری اسلامی تاریخ تو وہ ہے کہ حضرت اویس کرانی رحمہ اللہ تعالی حضور کے زمانے میں, جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے زمانے میں انہوں نے ایمان قبول کیا اور صحابہ کے ذریعے سے مسلمان ہوئے, اور وہ یمن کے رہنے والے تھے
अब उनको मदीना तैयबा आना था मगर घर में वालदा थी और वो वालदा बीमार रहती थी और उनकी खबर पुरसी करने के लिए कोई नहीं था, मिजाज पुरसी के लिए, खिदमत के लिए चूंकि कोई नहीं था, तो वो ऐसे कारण ये फैसला नहीं कर पाते थे कि मुझे अपनी वालदा की खिदमत के लिए यहीं रहना चाहिए या हुजूर से मुलाकात के लिए जाना चाहिए। अगर मैं वालदा की खिदमत के लिए यहीं रहूँगा तो हुजूर से मुलाकात नहीं हो सकती, और अगर वो हुजूर की मुलाकात के लिए जाएंगे तो वालदा की खिदमत करने वाला कोई नहीं। मुश्किल इम्तिहान था उनके लिए और दोनों तरफ से तकाजे आम थे। अगर मैं हुजूर की मुलाकात के लिए चला गया तो वालदा की खिदमत का क्या होगा, और कम से कम एक महीने का सफर करना था, यमन से मदीना तैयबा का सफर तकरीबन एक महीने लगता था। बहुत ही तेज अगर सफर करते तो जाने के 15 दिन वापसी के 15 दिन हो सकते थे, और वरना एक महीना जाने का और एक महीने वापसी का, इतना लंबा फासला यमन से मदीना तैयबा का था। और उस जमाने के सफर का जो चलने का अंदाज होता था उस अंदाज के मुताबिक उनको कम से कम एक महीना लगना जरूरी था। वो ये सोचते थे कि अगर मैं मदीना तैयबा हाजिर हुआ हुजूर से मुलाकात करने के लिए तो मेरी वालदा की खिदमत करने वाला कोई नहीं है, और अगर मैं वालदा की खिदमत के लिए यहीं रुका रहा तो हुजूर से मुलाकात से मैं महरूम रह जाऊंगा, मैं सामी बन नहीं सकूंगा, तो क्या करना चाहिए मुझे? फैसला नहीं कर पा रहे थे, बहुत सोचते रहे, मशवरा करते रहे, कोई भी जवाब नहीं दे सका। आखिर में उन्होंने ये सोचा कि इसका हल भी मुझे हुजूर से पूछना चाहिए। चलाजे उसने खत लिखा है और हुजूर से दरियाफ्त किया, हजरत आप ही मुझे फैसला सुने, मुझे क्या करना चाहिए, मैं तो फैसला नहीं कर पा रहा, आता हूं आपके पास तो वालदा की खिदमत नहीं हो पाएगी, और रहता हूं वालदा के पास तो आपकी मुलाकात से महरूम, तो किस चीज को मैं छोड़ू, किसको इख्तियार करूं, मैं फैसला नहीं कर पाता। तो जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों सलाम, कि उन्होंने क्या फरमाया, अपनी वालदा की खिदमत करो या मत करो। गोया हुजूर ने अपनी मुलाकात के मुकाबले में मां की खिदमत का दर्जा ऊंचा दे। अब वैसा करनी रही मोहल्ला ताला अपनी वालदा की खिदमत करते रहे और साथ में तमन्ना ये थी या अल्लाह जिस वक्त मेरी वालदा दुनिया से रुखसत हो जाए कम से कम उस वक्त हुजूर दुनिया में मौजूद होने चाहिए ताकि मैं अपनी वालदा को दफन करूंगा और रवाना हो जाऊंगा तो हुजूर से मुलाकात कर सकूंगा। मगर अल्लाह का फैसला कुछ और था, वो ये कि जनाब रसूल अकरम दुनिया से रुखसत हो गए और ऐसा करनी की वालदा दुनिया में जिंदा थी। मकाम इतना ऊंचा इस शख्स का था कि जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर बिन खत्ताब से फरमाया, उमर जब कभी यहां तुम्हारी मुलाकात ओएस करनी से हो जाए तो मेरा उसे सलाम पहुंचाना और साथ में ये कहना कि मेरी उम्मत के लिए दुआ करें। इस पर फौरन सवाल पैदा हो जाता है कि सहाबा का मकाम, क्या सहाबा मकाम बहुत ऊंचा है? फिर सहाबा में सबसे ऊंचा मकाम हजरत खुलफा राशिदीन का, और खुलफा राशिदीन से भी ज्यादा ऊंचा मकाम है अबू बकर और उमर का। मगर बहरहाल अल्लाह ताला शानों का फैसला यही है, किसी को कोई शर्फ अल्लाह ताला अता करते हैं, किसी को कोई खूबी अता करते हैं। सहाबा में से एक सहाबी के अंदर कोई खूबी है, दूसरी सहाबी के अंदर कोई खूबी है, वैसा हुजूर ने फरमाया सहाबा में सबसे बेहतरीन कुरान पढ़ने वाला उबै इब्ने काब है, तो अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक कहां गए? या हुजूर ने फरमाया सबसे बेहतरीन हलाल और हराम जानने वाला मुआज़ इब्ने जबल है, अअलमुहुम बिल हलाल वल हराम मुआज़ इब्ने जबल, तो अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक और उस्मान गनी और अब्दुल्ला ने मसूद जैसे बड़े बड़े सहाबा कहां है? मुआज़ इब्ने जबल नौजवान लड़का था। या जनाब रसूल अकरम के सहाबा में रईसुल मुफस्सिरीन कुरान सबसे बेहतरीन समझने वाले अब्दुल्ला इब्ने अब्बास बने, हालांकि वो हुजूर के दुनिया से रुखसत होने के बाद नाबालिग थे या मुश्किल से एक आध महीना हो गया था बालिग हुए थे, मगर कुरान सबसे ज्यादा समझने वाले इब्ने अब्बास बन गए। अब मगर सिद्दीक उमर फारूक नहीं बन सके, तो अल्लाह का निजाम है किसको क्या चीज अता करते हैं। वैसा करनी अपनी वालदा की खिदमत में मशगूल रहे और हुजूर से मुलाकात नहीं कर सके, सहाबी वो शख्स नहीं बन सका। वालदा का मकाम यकीन बहुत ज्यादा ऊंचा है, इंसान सोच भी नहीं सकता, इसीलिए अल्लाह के नबी ऐसा फरमाया कि वालदा के पांव के नीचे जन्नत है। मुराद है माँ की खिदमत ऐसी करो कि गोया अगर तुम्हें इसके पांव भी चूमने पड़े तो वो पांव चूमना भी। हमारे ये भाई हैं नौजवान मोहम्मद यूनुस, इसकी वालदा की वफात हो गई और बहुत ही दर्दनाक सूरत हाल पैदा हो गई कि ये खुद दिल्ली में थे, उनकी वालदा यहाँ वफात हुई और ये पूरी कोशिश करते रहे, तड़पते रहे, बिलखते रहे किसी तरह से मैं वहाँ पहुँच जाऊँ, लेकिन मुकद्दर नहीं था, उनको जनाजे में शिरकत नसीब नहीं हुई, जनाजे में शिरकत नहीं
अब हो सकता है ये जिंदगी भर इसको ये दुख रहेगा कि मैंने आखिर में अपनी वालदा से मुलाकात नहीं की, मैं अपने हाथ से उसको पानी नहीं डाल सका, मैं अपने हाथ से उसके लिए कफन ना ला सका, मैं उसके जनाजे में शामिल ना हो सका, यकीनन ये सब। मगर ईमान वाले के लिए तसल्ली की बात यह है, वो कहता है या अल्लाह मेरी तमन्ना ये थी, मगर अगर आपका वो फैसला था, वो फैसला मेरे लिए कड़वा है, मैं सरेंडर करता हूँ, सर झुकाता हूँ आपके फैसले के सामने। और हम मुसलमान ईमान वाले अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वाले, ईमान कमजोर हो सकता है, कोई शक नहीं ईमान कमजोर है, ताकतवर ईमान नहीं है, अल्लाह ये कमजोर ईमान को ताकतवर भी बनाए, लेकिन बहरहाल हैं हम ईमान वाले यकीनन। क्यों? अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने क्या फरमाया, तूबा लिमन रानी व आमना बी, खुशखबरी मुबारक तुम इस इंसान से इंसान में मुलाकात को, जिस इंसान ने मेरी मुलाकात की और ईमान भी कबूल किया, ये तो हुआ सहाबा के बारे में। लेकिन आगे वाले फरमाया वह तूबा सबअ मर्रातिन लिमन लम यरानी व आमना बी, सात मरतबा मुबारक उस इंसान को जिसने मेरी मुलाकात नहीं की होगी और फिर भी मुझ पर ईमान लाया होगा। तो हम दिल की गहराई से मानते हैं हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह व रहमतुल आलमीन, वो खातिमुन नबीयीन थे, वो सैयदुल अंबिया वल मुरसलीन थे, वो साहिब मेराज थे, उन पर कुरान नाजिल हुआ, उन पर हजारों मौजज़ात हैं, किसी नबी पर इतनी वहियां नहीं आई जितना उन पर आई। इस कायनात में अल्लाह के बाद सबसे ऊंचा मकाम मोहम्मद रसूलुल्लाह, यह हमारा ईमान, हमने उनको देखा नहीं। और हुजूर ने फरमाया सात मरतबा मुबारक उस इंसान को जिसने मुझे नहीं देखा होगा, हम उस कैटेगरी में शामिल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब जब हम उस कैटेगरी में शामिल हैं जिस कैटेगरी वालों को अल्लाह के नबी सात मरतबा मुबारकबाद दे रहे हैं, तो हमारे लिए एक और सबक है, वो ये कि हमारे नबी ने अपने वालिद को जिंदगी में देखा भी नहीं, और अपनी वालदा से जुदाई हो गई तब जब हमारे वालिद की हमारे नबी की उम्र 6 साल। जब कभी ऐसी दर्दनाक सूरत हाल पेश आती है तो मैं आम तौर पर ऐसे नौजवानों से कहता हूं जिनके वालिद की या वालदा की वफात हो गई, तो मैं उनसे कहता हूं और बात समझ में भी आती है कि देखो हमने अपने वालदेन की गोद में बचपन गुजारा, उनके सामने बड़े हो गए, जवान हो गए, थोड़ी बहुत तालीम भी पढ़ी, अपने पांव पर खड़े हो गए, रोजगार भी मिल गया, शादियां भी हो गई, उसके बाद फिर वो बढ़ापा भी देखा, थोड़ी सी अपने उनसे खिदमत भी की, ठीक है ना। इसके मुकाबले में जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वालिद को देखा भी नहीं, उनकी गोद में कहां वक्त गुजारते, उनकी शक्कतों से कहां फायदे उठाते, बाप के साये से साया उन्हें देखा भी नहीं। वो और शायद यही वजह है कि हजरत आमना रजी अल्लाह तआला की उम्र बिल्कुल 20-22 साल की जवानी की उम्र में हजरत आमना की वफात हो गई। उस वफात होने का जाहिरी सबब क्या हुआ था, यही हुआ था सबब कि हुजूर नबी अलैहिस्सलाम से बार बार हजरत आमना से पूछते रहे मैं तो मूल बोल क्यों था, मुझे बताओ मेरा बाप कैसा था, उसकी शक्ल कैसी थी, उसका रहन सहन कैसा था, वो यहां क्यों आए थे, क्योंकि मदीना कब्र में उनके उनकी कब्र पर खड़े होकर के हुजूर नबी अलैहिस्सलाम 6 साल का बच्चा अपनी वालदा से बार बार जब सवाल करते रहे तो माँ जवाब दे नहीं सकी, माँ क्या जवाब देगी, तेरा बाप कैसा था, तो वही दिल पर उसका गम का असर आ गया। और फिर वहां से वजीर तैयबा से जब चले हैं मक्का मुकरमा के लिए तो रास्ते में उस जगह का नाम है अबवा, उस अबवा के मकाम पर हजरत आमिना यानी जनाब रसूल अकरम सासन के वालदा मोहतरमा इस दुनिया से रुखसत हो गई और मोहम्मद पीछे इस हाल में रह गए जिनका न बाप है न माँ है न भाई है न बहन है और जंगल के अंदर है। और वहां से एक खातून उम्मे आयमन इस 6 साल के बच्चे को लेकर के आई उस नबी के मानने वाले। तो हमारे नबी ने अपने वालिद को देखा भी नहीं, हमारे नबी ने अपनी माँ के सामने जवानी की जिंदगी नहीं गुजारी, सिर्फ 6 साल, और 6 साल भी कहां गुजारे। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो हजरत आमना ने इस बच्चे को उठा करके दूध पिलाने के लिए गांव भेज दिया हजरत हलीमा के पास। हलीमा ने 2-2.5 साल तक दूध पिलाया, फिर वापस लगा था दूध को उनके हवाले कर दिया, उन्हें कहा वापस ले जाओ, वही ज्यादा ठीक रहेगा, वहां का मौसम भी अच्छा, वहां की आब हवा भी अच्छी, वहां सीधा साधा माहौल है, वहां शहर की बुरी चीजें नहीं है, तो मेरा बेटा वही ठीक रहेगा, तो वापस भेज दिया गया वहां। बाद 5-6 साल की उम्र हो गई और हजरत हलीमा ने ला करके हजरत आमना के हवाले किया। अब हजरत आमना ने सोचा कि मेरा वो शौहर
जब मैं हालत हमल में थी और वो शहर चला गया था मुल्क शाम तिजारत करने के लिए, वो जो वहां से वापस आ रहा था तो रास्ते में मदीना में उसकी वफात हो गई, अब मैं ये बेटा ले जाकर उसके कब्र पर खड़ी करूंगी, ये है वो आपकी अमानत। अब वो लेकर के पहुंचे मदीना तैयबा, तो 6 साल हुजूर की जिंदगी की उम्र थी, पर उन 6 सालों में से 1 साल भी अपनी माँ के साथ नहीं गुजारा है, बाप को तो देखा भी नहीं। इसके मुकाबले में आकर हमने अपनी माँ बाप को देखा, उनकी खिदमत भी थोड़ी बहुत की, उस हालत के मुकाबले में बहुत गरीबत हालत है। मौत बहरहाल आनी है और दुनिया में कोई इंसान मौत से बच नहीं सकता। दुनिया में अल्लाह का इनकार करने वाले लोग मौजूद हैं, अल्लाह के नबी का इनकार करने वाले मौजूद हैं, मगर मौत का इनकार कोई नहीं कर सकता और कोई ये भी नहीं बता सकता मौत आती क्यों है। बस ईमान कहता है मौत आती है अल्लाह के फैसले से। मेडिकल साइंस वालों ने बहुत जोर लगाए, पूरी ताकत खर्च की ये मालूम करने के लिए मौत क्यों आती है, तो 200 सवाल दरियाफ्त हुए। उसके बाद उनके सामने सवाल आया कि उनके जनाब बच्चा पैदा होता है और पैदा होते ही मर जाता है, वहां कौन सा सबब है? कहते वहां समझ में नहीं आता कौन सा सबब। पिछले 3000 साल से फलासफा, हिकमत वाले, मेडिकल साइंस वाले ये मालूम करना चाहते हैं कि मौत आती क्यों है, हाथ नहीं आता है। ईमान हमारा ये कहता है मौत आती अल्लाह के फैसले से, जब अल्लाह का फैसला आएगा मौत आएगी। ऐसा हो सकता है कि इंसान सही सालिम तंदुरुस्त और अल्लाह की तरफ से मौत का फैसला आ गया तो मौत आएगी, और ऐसा हो सकता है कि एक आदमी 100 बीमारियों में मुबतला इंसान और अल्लाह का फैसला नहीं आ रहा है तो मौत नहीं है, जिंदा इंसान। कितने इंसान बुढ़ापे में उठने की भी हिम्मत नहीं लेकिन जान अभी जिंदा है, जिंदा है। मौत अल्लाह के फैसले से आती है, उसके लिए हर वक्त इंसान को तैयार रहना चाहिए। कुछ पता नहीं किस इंसान की मौत कब आएगी, अकलमंद इंसान वो जो हर वक्त तैयार रहे मुझे किसी भी वक्त मौत आ सकती है, किसी भी वक्त मौत आ सकती है। और उधर से जनाब रसूल अकरम साहब क्या फरमाया, अला व इन नफ्सलन तमूत हत्ता तस्तफर, असल पर थैसो निकाल से नस्मस, अच्छी तरह से बात जहन में बिठा करके रखें, कोई इंसान तब तक नहीं मरेगा जब तक अपनी रोजी का एक एक दाना नहीं खाएगा। जिस तरह से इंसान रोजी के पीछे दौड़ता है वैसे रोजी इंसान के पीछे दौड़ती है, क्योंकि हर दाने के लिए तय है किसके पेट में पहुंचना है। और जो ही इंसान की रोजी खत्म हो जाएगी उसके बाद एक लम्हा भी दुनिया में रह नहीं सकता। अल्लाह का निजाम बहुत टाइट निजाम है, इसमें जरा से भी आगे पीछे नहीं हो सकता है। हर इंसान उतना ही जिएगा जितना उसके लिए मुकद्दर हो चुका है, एक सांस भी आगे पीछे नहीं होगा। इन अजल्ला इदा जा ला युअख्खर, अल्लाह का फैसला जिस वक्त आएगा आगे पीछे नहीं जा सकता। तो इसलिए हर वक्त जहन तैयार रहना चाहिए, किसी भी वक्त मौत आ सकती है। और जिनके वालदेन जिंदा हैं अपने वालदेन की खिदमत करें, इतनी खिदमत करें, इतनी खिदमत करें कि वालदेन कहने चाहें या अल्लाह जैसी औलाद हमको मिली ऐसी औलाद हर एक को मिलनी चाहिए। इतनी खिदमत करें कि वो तुम्हें दुनिया में ही कहने लगे कि या अल्लाह इनको दुनिया भी अता कर दे और जन्नत भी अता कर दे। इंसान के हक में सबसे ज्यादा पावरफुल दुआ वालदेन की होती है और वालदेन की दुनिया से रुख्सत होने के बाद सबसे ज्यादा पावरफुल दुआ औलाद की होती है। नबियों ने जितने फायदे अपने वालदेन की दुआओं से उठाए हैं, अपने वालदेन की दुआओं से, कहते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी माँ का दूध भी पिया और माँ की दुआएं भी ली। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरबियत किसने की थी? इब्राहिम तो मुल्क शाम में थे, इस्माइल मक्का मुकर्रमा में है, और जब इब्राहिम आया और आकर कहते हैं बेटा मुझे तो ये ज़बह करना है और अल्लाह का फैसला है, तो इस्माइल की तरबियत किसने की थी जिसने फौरन कहा था जनाब मैं तैयार हूँ? इब्राहिम अलैहिस्सलाम हज़रत इस्माइल के वालिद हैं, वह रहते हैं मुल्क शाम में, इस्माइल अलैहिस्सलाम छोटा बच्चा है, ये अपनी वालदा हाजरा के साथ मक्का मुकर्रमा में रहते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुल्क शाम से पहुंचे मक्का मुकर्रमा और आकर कहते हैं मैं उस ख्वाब आसमान मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ। दूसरे दिन भी ख्वाब देखा, तीसरे दिन भी पूछा, उसके बाद कहा तैयार हो जाओ बेटा। बेटे ने ये नहीं कहा आप क्या कह रहे हैं मुझे, उन्हें कहा सताजिद नहीं इंशाअल्लाह बिन साबरीन, आप मुझे पाएंगे मैं सब्र करूंगा आप करें। वह तरबियत किसने की थी? तो माँ ने की थी, माँ हाजरा। बहरहाल माँ की वफात का हादसा इनके लिए हुआ है, अल्लाह ताला उस माँ की मग़फ़रत फरमाए। हम में से जिनकी वालदाएं जिंदा हैं ऐसी ही खिदमत करो उनकी, ऐसी ही खिदमत करो कि हसरत बाकी ना रहे या अल्लाह ने मुझे जिंदा से बुकरा वंजे बुकरा वंजे बुकरा वंजे, वरना बाद में इंसान पछताता है मैं अब होता तो मैं ये करता मैं वो करता। ऐसी ही खिदमत करके दिखाओ, ऐसी कि हसरतें पूरी हो जाएं। जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद तमन्नाएं पूरी नहीं हो सकी दुनिया में, तमन्ना में से एक तमन्ना ये भी थी अगर मैं मोर मोर जिंदा ऐसे हैं
मैं लोगों को दिखाता माँ बाप की खिदमत कैसे करनी होती है, वो तमन्ना हुजूर कह रहे हैं। मैं दिखाता मैं कमाल, और एक मतलब करके भी दिखाया, मगर थोड़ी सी चीज थी वो क्या, हुजूर एक जगह बैठे हुए थे जैराना के मकाम पर, तो जैराना के मकाम पर बैठे हुए थे, एक औरत आई, सहाबा भी बैठे हुए, एक औरत आई, हुजूर बहुत तवज्जो से देखते रहे, और जब वो औरत जरा नजदीक आए तो हुजूर फौरन खड़े हो गए। तो फौरन खड़े हो गए तो सहाबा ताजुब कर रहे हैं, ये कौन सा इंच है, ये कौन सी औरत है जिसके लिए हुजूर इस तरह खड़े हो गए। बारह जनाबे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े रहे, चंद कदम आगे चले, तब तक वो औरत नजदीक आई, जब वो नजदीक आए तो हुजूर ने फौरन चादर बिछाई, और बिछाने के बाद उस औरत को कहा इस पर बैठे। सहाबा ताजुब करते रहे, ये कौन सा इंच, इतना एहतराम ये है कौन, ये बाद में पता चला वह हजरत हलीमा थी, जिसे सिर्फ दूध पिलाया था, अपनी असली माँ नहीं थी, और हुजूर के सामने ऐसे बैठे जैसे बच्चा अपनी माँ के सामने बैठता है, और इतनी मोहब्बत से बातें की और कहा मेरे साथ रहें, मैं आपकी खिदमत करूंगा। हजरत हलीमा ने कहा नहीं, मैं तो वहीं वापस अपने मुल्क के ताइफ ही जाऊंगी, जैराना से जब आगे चलते हैं तो ताइफ पहुंच जाते हैं। तो हुजूर ने अपनी दूध की माँ का इतना एहतराम किया, असली माँ होती तो कितना। और इसीलिए अल्लाह ने क्या फरमाया, हमने वालदे वसीयत इंसानों में वालदे एहसाना, हमने इंसान को वसीयत की अपने माँ बाप के अच्छा सलूक करना। फिर ये बात समझाने के लिए अल्लाह ने हुजूर को मुखातब बनाया और कहा आपको हुक्म दिया जाता है कि आप अपने माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करेंगे, आपको हुक्म दिया जाता है कि आप अपने माँ बाप के सामने उफ भी नहीं करेंगे, आप अपने माँ बाप को डांटेंगे भी नहीं। हुजूर कह सकते थे ना, या अल्लाह युगो तुम्हारा मरू जीवन मोहल मोहन, मुझे तो है नहीं माँ बाप, मुझे क्यों कहा जा रहा है। वला तकुल्लहुमा उफ, आप अपने माँ बाप के सामने उफ मत करना, वला तनहरहुमा, आप अपने माँ बाप को डांटना मत, वकुल्लहुमा कौलन करीमा, आप अपने माँ बाप के साथ नरमी से, क्यों मुझे कह रहे हैं, मेरा तो है ही नहीं। लेकिन नहीं, हुजूर समझते थे कि अल्लाह मुझे बता रहे हैं, दरअसल मेरे जरिए से मेरी उम्मत तक पैगाम जा रहा है। तो जिनके वालदैन जिंदा हैं वो अपने वालदैन की खूब खिदमत करें, इतनी खिदमत करें कि हसरतें पूरी हो जाए। और याद रखना चाहिए, इस्लाम में सबसे बड़ा गुनाह है शिर्क करना, और दूसरे नंबर पर गुनाह है माँ बाप की नाफरमानी। हुजूर से पूछा गया हजरत बड़े बड़े गुनाह कौन से हैं, आपने फरमाया अल इशराक बिल्लाह, फिर हुकूकुल वालिदैन नंबर दो पर, इस्लाम में नंबर दो का सबसे बड़ा गुनाह। यानी अगर ये सवाल किया जाएगा इस्लाम में सारे कुछ बुरा गुनाह कौन, तो शिर्क। दूसरे नंबर पर पढ़ो मेरे समाज नाफर, माँ बाप की नाफरमानी, हुकूकुल वालिदैन, कत्ल करना, जिनाकारी करना, चोरियां करना, डकैतियां करना, सूद खाना, शराब पीना, ये सब जराइम है, मगर इनके बाद माँ बाप की गुनाह पहले नंबर। इस वक्त हम इसारे सवाब की मजलिस में हैं, ताजियत की मजलिस भी है, इसारे सवाब की मजलिस भी है। जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, इदा मात अल इंसान, जब इंसान मर जाता है, इनकता अमलुहू, उसके अमल खत्म हो जाते हैं, इल्ला मिन सलास, मगर तीन अमल बाकी रहते हैं। उन तीन अमलों में से एक अमल है वलदुन सालिहुन यदउ लहू, किसी की नेक औलाद होगी वो अपने वालदेन के लिए दुआ करेगी, तो उसका असर, उसका फायदा चलता रहेगा। सहाबा किराम में से एक सहाबी का नाम है हजरत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये मदीना शरीफ के बड़े लोगों में से थे, सरदारों में से थे, इस दर्जे के इंसान हैं कि हुजूर की दुनिया से रुखसत होने के बाद जिन आदमियों के अमीरुल मोमिनीन बनने, खलीफतुल मुस्लिमीन बनने के इम्कान थे, या जो उम्मीदवार थे, या जिनके मुतालिक निगाह उठती थी, उनमें साद भी है, ये उन लोगों में से है। यानी हजरत अली जिनके बारे में इम्कान था कि शायद इनको अमीर बनाया जाएगा, उनमें हजरत साद भी, साद इब्ने उबादा मदीने के सरबराहों में से, मदीने के सरदारों में से थे, मदीने के अकाबरीन में से थे, जैसे मक्के के अकाबरीन में से अबू बकर और उमर है, ऐसे मदीने के अकाबरीन बड़े साहबों में से साद इब्ने उबादा है। साद इब्ने उबादा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैं सफर में था, वापस जब आया तो मेरी वालदा की वफात हो गई थी। ठीक, तो अब कुछ है मोहम्मद यूनुस क्या अफसोस कर रहा है कि साहब मुझे अपनी वालदा का चेहरा देखना नसीब नहीं हुआ। साद इब्ने उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया बुखारी शरीफ में, मुस्लिम शरीफ में, तिर्मिज़ी शरीफ में, तकरीबन हर हदीस की किताब में जनाजे के बाब में लिखा हुआ है, तकरीबन हर हदीस की किताब की जनाजे के चैप्टर में यह हदीस वाकया लिखा हुआ है। साद इब्ने उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं वापस जब सफर से पहुंचा तो मुझे पता चला मेरी तो माँ की वफात हो गई है, तो मुझे बहुत ज्यादा गम हुआ। उस गम की हालत में हुजूर की खिदमत में आया, उन्होंने कहा या रसूलल्लाह इन उम्मी उफ्तुतिलत, अल्लाह ने मेरी मां मुझसे छीन। अब तो उन्हें अर्ज़ किया या रसूलल्लाह
मैं चाहता हूं उसके लिए इसाले सवाब करो। आपने फरमाया कर सकते हो। चुनाचे साद इब्न उबादा ने एक बाग सदका किया, सा बाग अपनी वालदा के इसाले सवाब। बाग का लफ्ज तिर्मिज़ी शरीफ के हदीस में मौजूद है, तिर्मिज़ी शरीफ हदीसी किताब है, उसमें बाग का लफ्ज मौजूद है। लेकिन बाग का लफ्ज हमारी जुबान का लफ्ज है, वहां लफ्ज है मखरफ, और मखरफ का तर्जमा वही लिखा है बुस्तान, और बुस्तान के बने बागी कहते हैं। तो बस हमारे यहाँ हम अपने मुर्दे को अब हम खाना तो नहीं खिला सकते, हम उसकी तकलीफ दूर नहीं कर सकते, उसके लिए दुआएं कर सकते हैं, इसाले सवाब कर सकते हैं, पढ़ करके इसाले सवाब करें, या सदका और खैरात करके इसाले सवाब करें। इस तरह से मुर्दे को राहत पहुंचती है। अल्लाह ने इसलिए दुआ भी सिखाई, रब जाली मुल्के बिसात वमिन ज़ुर्रियती रब्बना वतक़बल दुआ रब्बना ग़फिर ली वली वालिदैय। बहरहाल इस ताजियती मजलिस में बहुत सारे अहबाब, इनके रिश्तेदार, इनके दोस्त जमा हैं। अल्लाह ताला इनके वालदा की मग़फ़रत फरमाए। इनकी अज़ान हो रही है, अच्छा नमाज़ पढ़ लेती करें। यहाँ पर जी कितनी दूर है? ठीक है, ये सारे सवाब करते हैं, दुआ करते हैं, और फिर मस्जिद की नमाज पढ़ने के लिए चले। बच्चों से जी कुरान शरीफ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिर्रब्बिलआलमीन, इयाका नअबुदु वइयाका नस्तईन, इहदिनस सिराता अल-मुस्तकीम, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. इनकी वालदा के कफन दफन में जिन भाइयों ने जिस तरह से उस वक्त मदद की, हिम्मत की, कोशिश की, तआवुन दिया, अल्लाह ताला उनको जज़ा खैर अता फरमाए। वैसे ये कोई एहसान नहीं है, ये इस्लाम का हुक्म है, और जब तक ये मिजाज बाकी रहेगा खैर बाकी रहेगा। लेकिन बहरहाल मतलब यशकुरिल्लाह, जो इंसानों का शुक्र अदा ना करे वो अल्लाह का शुक्र अदा नहीं कर सकता। इनको शुक्र अदा करना चाहिए अपने तमाम दोस्तों का, जो ऐसे वक्त में, मुश्किल वक्त में, मौसम की खराबी, सख्त सर्दी में उन्होंने कफन दफन की सारी तकमील की है। अल्लाह ताला उनको भी जज़ा खैर अता फरमाए, और समर्थ की वफ़ात जिनकी होगी उनकी मग़फ़रत फरमाए। اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا الله انت الله لا شريك لك، يا الله انت ربنا، انت خالقنا، انت مالكنا، انت خالقنا، انت مالكنا، انت خالق الحياه وخالق الموت، انت خالق الحياه وخالق الموت، بيدك الموت يا رب العالمين، بيدك الحياه يا رب العالمين، بيدك ملكوت كل شيء يا رب العالمين. آمنا بك وآمنا بما كتبت لنا يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين يا رب العالمين. اللهم من ماتت من هذا المكان، اللهم اغفرها وارحمها واكرم نزولها ووسع مدخلها، وسع مدخلها وأدخلها جنات الفردوس، وادخلها جنات الفردوس، وابدل لها دارا خيرا من دارها، واهلا خيرا من اهلها، وزوجا خيرا من زوجها، ومقاما خيرا من مقامها، يا رب العالمين. اللهم احفظها من عذاب القبر، وادخلها جنات الفردوس، يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. یا اللہ ہمیں سے جن کے والدین زندہ ہیں ان کو صحت، تندرستی، عافیت، سکون، راحت، عبادت، ہدایت اور خوشیوں کی زندگی عطا فرما، اور جب دنیا سے جانے کا وقت آئے تو ان کے ایمان والی موت نصیب فرما. یا اللہ جب دنیا سے چلے جائیں تو قبروں کی عذاب سے حفاظت فرما. یا اللہ جس جگہ ہم تعزیت کے لیے جمع ہیں، یا اللہ ان کی والدہ گزر گئی ان کی وفات فرما، یا اللہ ان کی مغفرت فرما. یا اللہ جس بھائی کی بیوی گزر گئی، یا اللہ اس کے لیے نمونہ خود جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ان کی اہلیہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ دنیا سے رخصت ہو گئی تھی، اور جس بیٹے کی ماں گزر گئی اس کے لیے نمونہ حضرت فاطمہ، جن کی والدہ حضرت خدیجہ دنیا سے رخصت ہو گئی تھی. یا اللہ ان دونوں کو ان مقدس نمونوں کے مطابق یا اللہ آئندہ صبر کرنے کی توفیق عطا فرما. شوہر کے لیے نمونہ خود ذات اقدس، اور بیٹی کے لیے نمونہ فاطمہ، جن کی والدہ دنیا سے رخصت ہو گئی اور فاطمہ پیچھے رہ گئی. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، اس غم کو
झेलने की हिम्मत अता फरमा, इस गम को झेलने की हिम्मत अता फरमा। या अल्लाह हमारे वालदेन अगर दुनिया से जा चुके हैं तो उनकी मगफरत फरमा। या अकरम अकरमीन और या अरहम अर्रहीम, हमको भी अपनी मौत की तैयारी की तौफीक अता फरमा। उन तमाम बुरे कामों से हमको हिफाजत फरमा। या अल्लाह जिन बुरे कामों की वजह से बुरी मौत आती है, जिन बुरे कामों की वजह से मौत के बाद कलमा नसीब नहीं होता, जिन बुरे कामों की वजह से मुसीबतों वाली मौत आती है, जिन बुरे कामों की वजह से जहन्नम का अजाब मुसल्लत हो सकता है, या अकरम अकरमीन और या अरहम अर्रहीमीन, يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين يا رحم علينا وتبارك لنا إنك أنت التواب الرحيم بحرمة ثواب التكبير. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر.